हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। आज के इस वीडियो में इस लैपटॉप को मैं एसएसडी अपग्रेड करने वाला हूँ। मतलब पहले से इसमें एचडीडी लगा हुआ था, तो ये बहुत ज़्यादा स्लो हो गया है। तो इसमें एक पोर्ट दिया रहता है, उस पोर्ट पे हमें एसएसडी लगाएंगे। ये आसूस का X540 एल मॉडल का लैपटॉप है, और इसमें जो पोर्ट रहता है वो साटा का रहता है। तो इसलिए मैंने साटा की ही एसएसडी मंगा ली है। तो चलिए इसको खोलते हैं और मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है कि कौन से मंगानी है एसएसडी, तो इसलिए मैं इस पे खोलूँगा तो क्लियर भी हो जाएगा कि इसमें साटा का ही पोर्ट है, तो साटा ही मंगाए। दूसरी एसएसडी मंगा लेंगे, एनवीएमई मंगा लेंगे तो वो नहीं लग पाएगा इसमें। ये सेम लैपटॉप है जो ज़्यादातर आसूस वीवो बुक के नाम से बिकता है। तो अगर आपका आसूस वीवो बुक है तो भी सेम एसएसडी इसमें काम आ जाएगी। तो ऐसे खोलते टाइम ध्यान रखें कि इसके हिंज, ये लॉक ना टूट जाए। प्लास्टिक के लॉक रहता है ये, तो इसको आराम आराम से खोलना है। अदरवाइज लॉक अगर टूट गया तो इसकी बॉडी प्रॉपर बैठ नहीं पाती है। तो कुछ शार्प अगर कोई चीज़ हो, उसको लगा लगा के आराम आराम से एक एक लॉक निकालना है। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर कोड दिया हुआ है, और ये एसएसडी ऊपर इस टाइप से लग जाएगी, और इसको ऊपर लगाना है और इस टाइप से दब जाएगी। जैसे आप ऊपर से इसका ढक्कन बंद करेंगे तो फिक्स हो जाएगी। और एसएसडी अपग्रेड करने के बाद इसमें एक सॉफ्टवेयर आता है जिसके थ्रू अपन जो ओएस है वो एज इट इज़ ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आप उस पर क्लिक करके जाकर देख सकते हो कि जो ओएस है उसको एचडीडी से एसएसडी पे कैसे अपग्रेड करना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।